खबर जशपुर से, जहां पर शराब के नशे में टीचर बच्चों को पढ़ाते नजर आ रहे हैं और कुछ ही देर में टेबल पर सिर रखकर सो जाता है ये टीचर। ये वीडियो सोशल मीडिया पर काफी देखा जा रहा है। बताया जा रहा है कि ये वीडियो कांसाबेल ब्लॉक के तुरंगाखार प्राथमिक शाला का है। आरोपी शिक्षक का नाम अजय दान मिंज है। वीडियो में दिख रहा ये शिक्षक शराब के नशे में धुत चेयर पर बैठा टेबल पर सिर रखकर सोने लगा और उठाने के बाद भी ये नहीं उठ रहा था। जिस ग्रामीण ने ये वीडियो बनाया उनका कहना है कि बच्चों के बताने के बाद वो स्कूल पहुंचा और वीडियो बनाया। फिलहाल वीडियो देखने के बाद अधिकारी कार्रवाई करने की बात कह रहे हैं। जी मीडिया हालांकि इस वीडियो की पुष्टि नहीं करता है। नहीं सर, पीने का नहीं है, पूछ लिए बच्चों को। कैसे बोल दिए पीने का नहीं है? आप तो तभी से सो रहे हो, मैं तभी से आके बैठा हूँ। आए थे ना, बैठा था वहाँ पर, देखा जो ना आपको। तो स्कूल टाइम में कैसे बच्चे लोग के साथ तुम लोग ऐसा कर रहे हो? नहीं, वैसा नहीं है सर, मैं बता दे रहा हूँ। तो हालांकि सफाई तो दे रहे हैं, लेकिन क्या है पूरा मामला ये पड़ताल की गई और तस्वीरें इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर, जहां शराब के नशे में एक शिक्षक कक्षा में पहुंचा। संजीत जी मेरे संवाददाता इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। संजीत, स्कूल में शिक्षक शराब पीकर जा रहे हैं, क्या हो रहा है ये शिक्षा के मंदिर में? जी बिल्कुल, बता दूं कि इस कल वीडियो के वहां के ग्रामीणों ने सोशल मीडिया पर डाला और उसके बाद से ये वीडियो इतना वायरल होने लगा कि हर किसी के पास पहुंच गया और अधिकारी अब इसमें जांच की बात कर रहे हैं। खास बात यह है कि इस स्कूल में जब टीचर पढ़ाने जाते हैं उस समय वो शराब पी के जाते हैं और वहाँ पढ़ाने के बजाय जाकर सो जाते हैं। ऐसी व्यवस्था, शिक्षा व्यवस्था ये हमेशा जशपुर जिले में सुर्खियों में रहता है। ये आए दिन शिक्षकों की लापरवाही सामने आ रही, फिर भी अधिकारी जो दौरा कर रहे हैं उन पर सवाल उठता है कि क्या दौरा करते हैं और क्या देखते हैं कि ग्रामीणों को अपनी शिकायत सोशल मीडिया के जरिए अधिकारी तक पहुंचाना पड़ रहा है। जी चलिए, बहुत शुक्रिया आपका इस तमाम जानकारी के लिए। और क्या कार्रवाई की जाती है इस टीचर के खिलाफ, ये भी नजर बनाए रखें आप, आगे अपडेट्स लेंगे आपसे।